पीसी में। अब ऐसा लग रहा था ऐसे रखे रहे, इसके ऊपर एक ग्लास लगना है बट मैं उसे लगाने नहीं वाला क्योंकि ये कुछ ज्यादा ही तगड़ा बन गया है। एक एक चीज आप जो देख रहे हो ना भाई, छूने में इतना ज्यादा मजा आ रहा है, काफी बढ़िया लग रहा है मेरे को तो ये। और सिर्फ इतना ही नहीं कि बस इधर इधर से माइनक्राफ्ट है, इधर कैक्टस लगा दिया और सब कुछ इधर कर दिया, ऐसा नहीं है। एक बार इधर आओ पहले आप लोग, ये देखो इधर भी ये पूरा माइनक्राफ्ट है और ये डायमंड की एन्चेंटेड पिकेक्स, पता नहीं कौन कौन सी एन्चेंटमेंट इसमें लगी हुई है।